तो दोस्तों आज मैं गया हूँ रिठाला में एडवेंचर आइलैंड, जहाँ पर ये आपको एयरप्लेन थीम के अंदर आपको ये मिल जाएगा रनवे वन। यहाँ पे एयर बस भी दिख सकती है आपको, जहाँ पे आप जिसमें बैठ नहीं सकते आपको लेकिन सीधा ही जाना पड़ेगा। ये एक एयरप्लेन थीम वाला रेस्टोरेंट है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे 200 पर हेड एक अमाउंट जमा करना पड़ता है, जो आपके बिल में एडजस्ट हो जाता है बाद में। तो ये कुछ इनकी एंट्री है। ये देखिए बिल्कुल एयरप्लेन वाली थीम दे रखी है। यहाँ पे पहले से कस्टमाइज़ करवा सकते हैं आप, अगर एनिवर्सरी या बर्थडे का करवाना हो। अगर मैं यहाँ के खाने की बात करूँ तो यहाँ पे खाना ही बहुत ही बढ़िया था। ये हमने एक वेज प्लेटर लिया था, दाल मखनी ली थी, शाही पनीर लिया था और वेज बिरयानी ली थी। तो खाना काफ़ी टेस्टी था। तो अगर आप जाएँ तो आप ट्राई कर सकते हैं, आपको बहुत ही बढ़िया लगेगा।